हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? खैरियत से? आज का टॉपिक सीख करते हैं डिस्क्रिप्शन में आप लोग सुना होगा। जी हाँ, बिल्कुल। और उस टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूँ गाइस। प्लीज़ गाइस, वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना हो, कमेंट करना हो, शेयर करना मत भूलिएगा गाइस। सपोर्ट करते रहना, थैंक यू। एंड नाउ वी हैव टू डू दिस नाउ। अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये जो मशीन आपके सामने है, तो ये डिंगलिंग मशीन है जो मैंने शेविंग के लिए लिया है। तो ये देखें, काफ़ी मैंने ऑलरेडी यूज़ भी किया है, फिर भी आप लोगों को सोचा मैंने क्यों ना आप लोगों को दिखा दूँ। ये काफ़ी अच्छी मशीन है। इसमें आप तो लोग ये ऑलरेडी चल रहा है, देखिए कैसे कैसा आवाज़ आ रहा है, आप लोगों को भी सुनाई दे रहा है आवाज़। तो इसके अलावा आप जो है ना यहाँ पर ये जो इसके जो आगे भी और पीछे भी कर सकते हैं। और ये जो चार्जिंग है इसका, और ये ये वायर है इसका। तो इसके अलावा ये जो इसके अलावा और 2 3 4 और भी था, लेकिन वो भी इसके साथ लगाना पड़ेगा हमें। बस ठीक है, ओके। और गाइस, आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, शेयर करना मत भूलिएगा गाइस। बाकी अल्लाह हाफिज़, और इंशाल्लाह आप लोगों को इस तरह वीडियो और भी बनाया करूँगा। बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।